दोबारा बताओ क्या कह रहे? ये सोशल मीडिया बना, ये मेरे यूट्यूब चैनल पे पड़ेगी। क्या कह रहे हो? नंबर बताएंगे बाद में। ये आपको वीडियो पूरी यूट्यूब पे देखने को मिलेगी। जो बातें बेफिक्र रहो तुम, ठीक है भाई साहब? हम तुम्हें लिंक भेज देंगे, तुम्हें तुम्हारे नंबर पे भेज दूंगा मैं पूरी वीडियो। जब का छूना बोलो। ये चलेगा, एक ट्रैक्टर भैया चला गया तो खेचा तानी करने वाला, एक ये खड़ा है हमारा शेर। ट्रैक्टर ऐसे कम बच जाएगा, कोई बात नहीं, टायर को फर्क होना समझ। हाँ, थोड़ा टायर को फर्क है।